Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum class. How are you all? Today we start exercise 6.2. In 6.2 exercise, we start about the factorization. In my previous lecture, I discuss about the LCM and HCF. In this exercise, we start simply each of the following as a rational number expressions. Mean you use the formulas, midterm break or sum and the product rule. Here we have the sum and the product rule or the polynomials in the form of the fraction, and we apply the addition and subtraction or multiplication. Means इधर हमने सारा इसको summarize करके solve करना है. जैसे देखें, at the first question, x² - x - 6, x² - 9 plus x² + 2x - 24, x² - x - 12. In the first step, look at the first step, x² - x - 6. When you multiply first and last, it becomes 6x², and when you subtract it, it becomes -1. If it's mean that x² and -6, first and last, there is no change, but in the midterm, means sum and the product rule, you fulfill both the requirements. So you select the two table which fulfill your both requirement, means sum and product. So when you choose -3 and +2, when you subtract -3 + 2, it becomes -1, and when you multiply these two tables, it becomes -6x². So x² - 9 means x² - 3, yani a² - b². In the next step, you have the two table to select to fulfill the product of 24 and addition, and after addition and subtraction, you have the answer 2. So +6 and -4 fulfill both the requirements. Mean when you subtract 6 + 6 - 4, it answer becomes +2, and when you multiply both these tables, then it have answer -24. It's mean 6 and 24 both fulfill the requirements of sum and the product rule. Same as it is x² + 3x - 4x - 12. Now you take x common, x - 3, and in x² - 3x you take x common, the remaining term become x - 3, and in the next step, +2 - 6, you take 2 common and the remaining terms are x - 3. And in the denominator, we have a formula a² - b² means x + 3 and x - 3. In the next step, x into x + 6 means x² + 6x, you take x common, so you have x + 6, and in -4 and -24 you take -4 common, and the remaining table becomes x + 6 mean factor. As in the denominator, x² + 3x, you take x common, the remaining term x + 3, -4 and -12, you take -4 common, so x + 3. In the next step, look carefully, x - 3 and x + 2, and in the next step, x + 3 and x - 3. It's mean x - 3 and x - 3, the same values in the form of fraction cancel each other, the remaining term become x + 2 and x + 3, and in the next, x - 4, x - 4 cancel, and the remaining term is x + 6 and x + 3. So look at the denominator, x + 3 and x + 3, both the denominators are same. So now please you arrange x + 2 and x + 6, so add x + x 2x and 6 + 2 8, and the your answer become 2x + 8, yani x + 3, yani 2x + 4 and x + 3. Now come to the next question, question number 2. x + 1 / x - 1 - x - 1 / x + 1 - 4x / x² + 1 + 4x / x^4 - 1. Look the value which is given inside the bracket. So first two values you take the LCM, and your LCM is x - 1 and x + 1. So students, x + 1 and x - 1, look carefully. अब आप लोगों ने इस चीज को देखना होगा कि ये जो आपका LCM है, क्या वो first और second fraction values में equal है. अब देखिए, यहाँ x - 1 है लेकिन x + 1 नहीं है, यहाँ पे x + 1 है लेकिन x - 1 नहीं है. आपने क्या करना होगा, x - 1 के साथ x + 1 आपने मल्टीप्लाई करना है, और यहाँ पर x - 1 वो ऊपर वाली वैल्यूज के साथ मल्टीप्लाई होकर आपके पास आंसर देंगे x + 1 का होल स्केयर - x - 1 का होल स्केयर. अब ये कंप्लीट फार्मूला है, a + b होल स्केयर, और ये है a - b होल स्केयर. तो यहाँ पर आ जाएगा x² + 2x + 1, यानी a² + 2ab + b², और ये हो जाएगा a² - 2ab
प्लस बी स्केयर, और नीचे बन जाएगा आपके फार्मूला ए स्केयर माइनस बी स्केयर माइनस फोर एक्स बाई एक्स स्केयर प्लस वन, यहाँ पर प्लस फोर एक्स इंटू एक्स फोर माइनस वन। अब यहाँ पर देखें, आपने इन ब्रैकेट्स को ओपन करना है, एक्स स्केयर प्लस टू एक्स प्लस वन माइनस एक्स स्केयर प्लस टू एक्स माइनस वन। अब यहाँ पर आप लोगों ने सेम वैल्यूज विद द ऑपोजिट साइन कैंसिल हो जाएगी, ये एक्स स्केयर इस एक्स स्केयर से कैंसिल हो जाएगा, ये वन इस वन से कैंसिल हो जाएगा, टू प्लस टू क्या हो जाएगा फोर एक्स। अब देखें, यानी आपने फर्स्ट टू वैल्यूज़ को इस तरह से सिंप्लीफाई किया कि वो सेकेंड वन थर्ड वन के आपके पास इक्वल आ रही है। नाउ एक्स स्केयर माइनस वन एक्स स्केयर प्लस वन, फिर दोनों वैल्यूज़ के आपके पास फार्मूला बना रहे हैं ए माइनस बी और ए प्लस बी वाला। अब आपने दोबारा इस फार्मूला को लिखना है और ये बन जाएगा फोर एक्स का क्यूब प्लस फोर एक्स, और यहाँ पर आ जाएगा माइनस फोर एक्स का क्यूब प्लस फोर एक्स। अब फोर एक्स क्यूब कैंसिल, एट एक्स इंटू एक्स की फोर माइनस वन एक्स की फोर माइनस वन। अब आपने क्या करना होगा, x की 4 माइनस वन जस्ट वन टाइम लिखना है, यानी आपके यहाँ पर डिनोमिनेटर में एलसीएम इक्वल है, और ऊपर देखें 8x प्लस फोर एक्स एंड 8x प्लस फोर एक्स यानी 12x आपके पास आ जाएगा, तो आंसर क्या हो जाएगा x की 4 माइनस वन। नाउ कम टू द क्वेश्चन नंबर थ्री। क्वेश्चन नंबर थ्री में देखें, वन डिवाइडेड बाय एक्स का क्यूब माइनस एट एक्स प्लस फिफ्टीन, वन डिवाइडेड बाय एक्स स्केयर माइनस फोर एक्स प्लस थ्री, माइनस टू डिवाइडेड बाय एक्स स्केयर माइनस सिक्स एक्स प्लस फाइव। अब यहाँ पर आप लोगों ने क्या करना होगा, मिड टर्म ब्रेक करनी है, यानी एक्स स्केयर प्लस फिफ्टीन। अब आपके पास फाइव और थ्री दो टर्म्स, जिनको आप ऐड करो तो आपके पास फिफ्टीन आएगा, और आप इनको माइनस करो तो आपके पास एट आएगा। इसी तरह इसमें आपके पास माइनस थ्री और माइनस वन माइनस फोर, और माइनस थ्री वन और माइनस थ्री, और इसी तरह आपके पास आ जाएगा यहाँ पे आप सिक्स के लिए फाइव और वन को करेंगे और ऊपर से क्यूब आपके पास आ जाएगा। सो यहाँ पर देखें, एक्स स्केयर माइनस थ्री एक्स में एक्स कॉमन, तो एक्स माइनस थ्री माइनस फाइव कॉमन, तो एक्स माइनस थ्री। इसी तरह नेक्स्ट देखें, एक्स कॉमन एक्स माइनस थ्री माइनस वन कॉमन और एक्स माइनस थ्री। नेक्स्ट में एक्स स्केयर माइनस फाइव एक्स में एक्स कॉमन एक्स माइनस फाइव माइनस वन कॉमन और एक्स माइनस फाइव। अब आपके पास x माइनस थ्री एक्स माइनस फाइव, सेकेंड एक्स माइनस थ्री एक्स माइनस वन, नेक्स्ट एक्स माइनस फाइव एक्स माइनस वन। अब हर टर्म जो टू टाइम्स आ रही है उसको जस्ट वन टाइम लिख लें, x माइनस वन एक्स माइनस थ्री एक्स माइनस फाइव। अब यहाँ पर आप लोगों ने डिनोमिनेटर को इक्वल करना है। अब इनके डिनोमिनेटर में x माइनस वन मिसिंग था, वो ऊपर मल्टीप्लाई हो गया, यहाँ पर x माइनस फाइव मिसिंग था, ये ऊपर मल्टीप्लाई हो गया, यहाँ x माइनस थ्री मिसिंग था तो ये ऊपर मल्टीप्लाई हो गया। अब आप इन ब्रैकेट्स को ओपन करें, x माइनस वन प्लस एक्स माइनस फाइव माइनस टू एक्स प्लस सिक्स। अब कोफिशिएंट्स वाली वैल्यूज़ को आपस में ऐड करें और वेरिएबल वाली वैल्यूज़ को आपस में ऐड करें तो ये हो जाएगा 2x माइनस सिक्स माइनस टू एक्स प्लस सिक्स। इसका मतलब ये हुआ कि ऑल द वैल्यूज हैव द सेम बट ऑपोजिट साइन, कैंसिल ईच अदर एंड द आंसर बिकम जीरो, एट जीरो डिवाइडेड बाय द डिनोमिनेटर इक्वल्स टू जीरो। कम टू द क्वेश्चन नंबर फोर, एक्स प्लस टू एक्स प्लस थ्री डिवाइडेड बाई एक्स स्केयर माइनस नाइन। अब ऊपर के फैक्टर्स फुलफिल हैं बट नीचे वी हैव अ फार्मूला, डिनोमिनेटर में यू हैव अ फार्मूला एक्स स्केयर माइनस नाइन मीन्स ए स्केयर माइनस बी स्केयर विच इज इक्वल्स टू एक्स माइनस थ्री एंड एक्स प्लस थ्री। बट इन द नेक्स्ट केस लुक केयरफुली, टू एक्स स्केयर माइनस थर्टी टू, यू फर्स्ट टेक टू एज अ कॉमन टू मेक द परफेक्ट स्केयर एक्स स्केयर माइनस सिक्सटीन, एंड इन द डिनोमिनेटर यू हैव द मिड टर्म ब्रेक एक्स स्केयर प्लस टू एक्स माइनस थ्री एक्स माइनस सिक्स, इट बिकम्स एक्स प्लस फोर एक्स माइनस फोर, और यहाँ पर आ जाएगा एक्स प्लस टू एक्स माइनस थ्री। अब सेम फैक्टर्स फ्रैक्शन फॉर्म में कैंसिल हो जाएंगे एंड द रिमेनिंग टर्म टू एक्स प्लस एट एंड एक्स माइनस थ्री। इन द डिनोमिनेटर यू हैव द सेम एलसीएम, एक्स माइनस थ्री एक्स माइनस थ्री, राइट इट एट अ वन टाइम। सो एड एक्स प्लस टू प्लस टू एक्स प्लस एट, x plus 2x become 3x and 8 plus 2 becomes 10. So x minus 3, yani 3x plus 10 divided by x minus 3. It is your complete answer. And the remaining questions are the same. You have home task. Come to the multiplication sums now. जिस तरह आप लोगों ने प्लस एंड माइनस किया मीन एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन की, बिल्कुल इसी तरह अब आप लोगों ने यहाँ पर मल्टीप्लीकेशन करनी है और डिवीजन करनी है। अब देखिए, एक्स क्यूब माइनस एट, इट इज़ द फार्मूला ए क्यूब माइनस बी क्यूब, यानी एक्स का क्यूब माइनस टू का क्यूब, एंड डिनोमिनेटर ए स्केयर माइनस बी स्केयर। यहाँ पर ऊपर आपके पास नीचे डिनोमिनेटर और न्यूमिनेटर में मिड टर्म ब्रेक होगी। अब आपके पास ये कौन सा फार्मूला है, ए का क्यूब माइनस बी का क्यूब, ए माइनस बी ए स्केयर प्लस ए बी प्लस बी स्केयर मीन एक्स स्केयर प्लस टू एक्स प्लस टू स्केयर, और नीचे आपके पास फार्मूला आ जाएगा ए प्लस बी एंड ए माइनस बी। नेक्स्ट, एक्स स्केयर प्लस सिक्स एक्स प्लस एट, यू ब्रेक सिक्स एक्स बाय द टू टेबल्स फोर एंड टू, इट बिकम्स फोर एक्स एंड टू एक्स बिकम सिक्स एक्स एंड फोर टू आर एट। इन द डिनोमिनेटर माइनस एक्स एंड माइनस एक्स बिकम टू एक्स, एंड माइनस एक्स मल्टीप्लाई बाई माइनस एक्स मीन्स एक्स स्केयर। इन द नेक्स्ट स्टेप नाउ यू डिवाइड एक्स माइनस टू कैंसल ईच अदर, एंड हेयर
you have the remaining term x square plus 2x plus 4 divided by x plus 2, and in the next step x plus 2 x plus 4 divided by x minus 1 and x minus 1. Now x plus 2 cancel the remaining term x plus x square plus 2x plus 4, x plus 4 and x minus 1 whole square. It is the complete answer. Now come to the question number 11, x4 minus 8x. Now first you take x common to becomes the formula a cube minus b cube, as you have done in the question number 10. So you take x common, x cube minus 8 means a cube minus b cube, which is equals to a minus b, a square plus ab plus b square, and in the denominator you have the midterm break plus 6x minus x. Plus 6 में से plus 1 निकालेंगे तो minus 5 आ जाएगा, plus 5 आ जाएगा और multiply करेंगे तो आपके पास 6x square आ जाएगा. इसी तरह नेक्स्ट में आपके पास मिड टर्म ब्रेक नहीं होती, ना ही कोई फॉर्मूला अप्लाई होता है, इसको एज इट इज जाने दें. इससे नेक्स्ट में देखें डिनोमिनेटर में जस्ट चेंजेस आएंगी, एक्स कॉमन लेंगे तो एक्स माइनस टू आ जाएगा. अब यहाँ पर आपने फार्मूला, यहाँ पर आपने मिड टर्म ब्रेक कर ली, अब आप 2x स्क्वायर प्लस 6 में से 2 कॉमन ले लें x, तो अंदर आ जाएगा x प्लस 3, यहाँ से माइनस 1 कॉमन ले लें तो x प्लस 3. इसी तरह 2x माइनस 1 x स्क्वायर प्लस 2x प्लस 4 आपने इसी तरह दोबारा रख लेना इसको, और नेक्स्ट उसमें देखें x प्लस 3 x इंटू x माइनस 2. अब क्या होगा यहाँ पर x माइनस आपके पास 2 और x माइनस 2 कैंसिल हो जाएंगे, एक्स स्क्वायर प्लस 2 एक्स प्लस 4 एक्स स्क्वायर प्लस 2 एक्स प्लस 4 कैंसिल हो जाएंगे, और x प्लस 3 कैंसिल हो जाएंगे. मीन्स हर न्यूमिनेटर डिनोमिनेटर से कैंसिल होकर आपके पास आंसर क्या देगा, 1. मीन्स आपके पास मल्टीप्लीकेशन में टोटली जब वैल्यू कैंसिल होती है इट इज़ नॉट इक्वल टू 0, इट इज़ इक्वल टू 1. बट इन योर प्रीवियस क्वेश्चन जो हमने अभी थोड़ी देर पहले सॉल्व किए, उसमें अगर वैल्यू 0 डिवाइडेड बाय द डिनोमिनेटर आती है देन इट बिकम 0. इन केस ऑफ एडिशन सब्ट्रैक्शन द सेम वैल्यूज विद द ऑपोजिट साइन कैंसिल इच अदर देन देयर आंसर बिकम 0. बट इन द केस ऑफ मल्टीप्लीकेशन इट इज़ नॉट इक्वल टू 0, इट इज़ इक्वल टू द 1. ओके, नाउ कम टू द क्वेश्चन नंबर 12. 2x 2y square plus 7y minus 4, 3y square minus 13y plus 4 divided by 4y square minus 1, 6y square plus y minus 1. देखिए अब आपके पास यहाँ पे डिवीजन का साइन आ गया. डिवीजन को जब मल्टीप्लीकेशन में चेंज किया जाता है तो न्यूमिनेटर डिनोमिनेटर हो जाता है, डिनोमिनेटर न्यूमिनेटर. मीन रेसिप्रोकल ले लेंगे आप, उसको रिवर्स कर दोगे. यहाँ पर सबसे पहले हम मिड टर्म ब्रेक करेंगे, 2y square plus 8y minus y, तो नीचे इसी तरह आ जाएगा माइनस वाई माइनस 12. यानी अब आपने 2y कॉमन ले लेना है तो y प्लस 4, माइनस 1 कॉमन ले लेना है तो y प्लस 4. यहाँ पर y आ जाएगा 3y माइनस 1 माइनस 4, 3y माइनस 1 आपके पास आ जाएगा. 2y प्लस 1, 2y माइनस 1, तो 3y इज इक्वल टू 2y प्लस 1 माइनस इंटू 2y प्लस 1. अब यहाँ पर देखें अब आपने क्या करना होगा, नेक्स्ट स्टेप में ये जो डिवीजन है आपने इसको रेसिप्रोकल यानी इसको रिवर्स कर देंगे तो ये आपके पास टोटली तमाम फैक्टर्स जो एक दूसरे के साथ बिल्कुल इक्वल आ रहे होंगे वो आपके पास कैंसिल हो जाएंगे. जो रिमेनिंग आपके पास बच रहे हैं दीज आर 5 प्लस 4 एंड y माइनस 4. कम टू द नेक्स्ट, एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर, एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर. फर्स्ट यू टेक द एलसीएम. इससे क्या होगा, ये बन जाएगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर, यहाँ पे आ जाएगा माइनस ए माइनस बी का होल स्क्वायर. तो यहाँ पर आपके पास फार्मूला ओपन हो जाएगा ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर प्लस 2ab, और यहाँ पर हो जाएगा सेम फार्मूला बट ऑपोजिट साइन के साथ माइनस 2ab आ जाएगा. नाउ यू ओपन द ब्रैकेट्स. जब आप ब्रैकेट्स को ओपन करेंगे तो सेम वैल्यूज विद ऑपोजिट साइन कैंसिल आपके पास आएगी, और उसके बाद आपके पास जो आंसर आएगा वो आएगा x की 4 प्लस y की 4 प्लस 2x स्क्वायर y स्क्वायर माइनस y की 4 माइनस एक्स की 4 प्लस 2x स्क्वायर y स्क्वायर. इससे क्या होगा, बाकी चीज़ें आपके पास कैंसिल हो जाएंगी बट 4x का स्क्वायर y का स्क्वायर और x स्क्वायर माइनस y स्क्वायर और x स्क्वायर प्लस y स्क्वायर बच जाएगा. अब डिवाइडेड बाय 4xy बाय x स्क्वायर माइनस y स्क्वायर आपको नजर आ रहा है. अब डिवीजन के साइन को जैसे मैंने अभी बताया, आप लोगों ने इसको चेंज करके मल्टीप्लीकेशन में जब करोगे तो रेसिप्रोकल मींस न्यूमिनेटर आपके पास डिनोमिनेटर बन जाएगा और डिनोमिनेटर आपके पास न्यूमिनेटर बन जाएगा. आप इसको रिवर्स कर दोगे. जब आप इसको रिवर्स करोगे स्टूडेंट्स तो उसमें ये होगा कि आपके पास एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर से कैंसिल हो जाएगा, 4x स्क्वायर वाई स्क्वायर एंड 4x वाई कैंसिल हो जाएगा. लेकिन देखिए स्क्वायर है और यहाँ पे सिंगल टाइम है तो एक टाइम आपके पास ये न्यूमिनेटर में बच जाएगा, और इसी तरह नीचे आपके पास एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर बच जाएगा. सो योर आंसर इज एक्स वाई एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर आ जाएगा. ठीक है, अब आपकी इस तरह 6.2 एक्सरसाइज कंप्लीट हो गई है. थैंक यू एंड अल्लाह हाफिज़.